हाय फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग नमस्कार। आज हूँ 3 मार्च बुधवार। आज दिन भरी अनेक गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक आसी तेज आसतु नजर पकाइबा आज दिन भरी देश दुनिया और राज्यर केउं सब गुरुत्वपूर्ण खबर यह सहित केउं नियम एवं केउं योजना आरंभ होगा जाऊँगी राज्य में। आज प्रश्न आपण दार्जिलिंग केउंठे अवस्थित? ऑप्शन ए पश्चिमबंग, ऑप्शन बी उत्तराखंड, ऑप्शन सी सिक्किम, ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश। यार उत्तर कमेंट बॉक्स रे दियंतु। काली प्रश्नर सठिक उत्तर हेउछि ऑप्शन सी 22। उत्तर देथिबा समस्त को अशेष अशेष धन्यवाद। नंबर 1 पुणी बदलिला स्कूल समय। पुणी बदलिला स्कूल टाइम। प्रचंड खरा पाई सकाळुआ स्कूल समय परिवर्तन कला स्कूल और गणशिक्षा विभाग। तेबे नवम एकादश पिलामानक पई सकाळ 7टाରୁ 9टा स्कूल समय अपरिवर्तित रहिथिया बेले एकादश द्वादश पिलामानक पई स्कूल समय परिवर्तन करिछि विभाग। तेबे दशम द्वादश पिलामानक पई सकाळ 8टाରୁ दिन 12टा पर्यंत स्कूल चलिबो। एहा पूर्वरु दशम एवं द्वादश पिलामानक स्कूल समय सकाळ 9टाରୁ मध्याह्न 1टाए पर्यंत थिला एवं नवम एकादश श्रेणी पिलामानकर स्कूल समय सकाळ 7टाରୁ दिन 9टा पर्यंत थिला। असह्य खरा जोगु पिलामानकर स्कूल समय परिवर्तन करिया पई गणशिक्षा विभाग निष्पत्ति नेइछि। नंबर 2 छात्र छात्री को मिल 5 ରୁ 7 हजार टंका। स्कूल कॉलेज विश्वविद्यालय स्तर में विज्ञान सहित जड़ित थिबा छात्र छात्री मानकर उज्जवल भविष्य पई भारत सरकार तरफ छात्रवृत्ति योजना आरंभ करा जायछि। एही योजना अनुसार एकादश द्वादश श्रेणी और स्नातक करुथिबा छात्र छात्री माननकु फेलोशिप दिया जिवो। भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु एही योजना को परिचालना करे। एही योजना को किशोर विज्ञान प्रोत्साहन योजना नाम मध्य दिया जायछि। एही योजना अनुसार विज्ञान औषध क्षेत्र में काम करुथिबा छात्र छात्री माननकु फेलोशिप दिया जाए। एही योजना अनुसार छात्र छात्री को 5 ରୁ 7 हजार टंका प्रति मासरे 2 भिन्न भिन्न फेलोशिप दिया जाए। नंबर 3 छात्र छात्री को मिला वृत्ति टंका। मुख्यमंत्री श्री नवीन पट्टनायक काली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जरिया 5T कार्यक्रम अधीन अनुसूचित जनजाति जाति विकास विभाग अनेक कार्यक्रम शुभारंभ करछन्ती। एथिरे 3टी आकांक्षा हॉस्टेल 68टी अन्य छात्रावास उद्घाटन करछन्ती। हॉस्टेल रहुथिबा 5.75 लाख छात्र छात्री माननकु मो छात्रावास कार्ड 50,000 छात्र छात्री माननकु वृत्ति मातृभाषा भित्तिक शिक्षादान संहित कार्यक्रम शुभारंभ करा जायछि। 50,000 छात्र छात्री मानकर बैंक अकाउंट को गला 101 कोटी टंकार वृत्ति। नंबर 4 देश में बंदर उन्नति पाई 820 कोटी टंका। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मारीटाइम इंडिया सिमट 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंस माध्यम उद्घाटन करिसेंती। सिमट को उद्घाटन करी मुख्यमंत्री कहिसेंती कि सामुद्रिक अर्थव्यवस्थार विकास होई परिले देशर विकास द्रुत होई परिबो। एही कार्यक्रम रे भारत सहित अन्य किछि देशर सदस्य माने जोग देइथिले। यह सहित 50 देशरू 1 लाख अधिक प्रतिनिधि यह कार्यक्रम में ऑनलाइन माध्यम जोग देइथिले। यह कार्यक्रम 4 तारिख पर्यंत चलियो बोली जना पड़िछि। सिमिट को उद्घाटन देई प्रधानमंत्री कहिसेंती कि सामुद्रिक नौ वाणिज्य क्षेत्र में विकास पई 2035 मसीहा सुधा 82 अरब बा 820 कोटी टंकार विनियोग करा जिवो। नंबर 5 बुर्ला भिटुसर छात्र छात्री मानक कोरोना होइनी। बुर्ला भिटुसर कौन छात्र छात्री मानक कोरोना होई नाही। किट खराब जोगु कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आसीथिबा नै सूचना देइचंती अतिरिक्त शासन सचिव प्रदीप महापात्र। एंटीजन किट खराब थिबारु एभली रिपोर्ट आसीथिया बेले आरटीपीसीआर टेस्ट रे समस्त छात्र छात्री मानकर रिपोर्ट नेगेटिव आसीछि। यह पूर्वरु बुर्ला भिटुसर 25 जन हॉस्टल छात्र छात्री मानकर कोरोना होइतिबा खबर सामना को आसीथिला। जहाको दृष्टि रखी उक्त अंचल को कंटेनमेंट जोन करने सहित आखपाख अंचल को बंद करा जायतिला। एही घटना पर छात्र छात्री मानकर परीक्षा को मध्य स्थगित करथिले भिटुस कर्तृपक्ष। किंतु आरटीपीसीआर टेस्ट पर कौन सी छात्र छात्री मानकर कोरोना रिपोर्ट नथिबा स्पष्ट करिसेंती अतिरिक्त मुख्य शासन सचिव प्रदीप महापात्र। नंबर 6 तेल दर कमाइबा सरकार योजना। देश में तेल दर एवं आकाश छुआ। कोरोना महामारी भितर तेल दर 30% वृद्धि पाइबा फल साधारण लोक मैंने महंगा मानर शिकार होइचंती। तेबे एपरि स्थले केंद्र सरकार पेट्रोल और डीजेल दर ह्रास करने विचार विमर्श आरंभ करिसेंती। अर्थ मंत्रालय पक्षर पेट्रोल और डीजेल दाम ह्रास करने पेट्रोलियम मंत्रालय राज्य सरकार और तैल कंपनी मान सहित आलोचना करा जाउछि। एही आलोचना रे टिकस रिहाती करी लोक मानकु किछि कम दाम रे तेल जोगाइबा पई विचार विमर्श करा जाउछि। संप्रति एबे देश रे 60% केवल टिकस आदाय करा जाउछि डीजेल पेट्रोल उपरे।
नंबर 7 गोटे है राज्यसभा और लोकसभा टीवी। देशर संसदर कार्यक्रम देखापी एवं आपण को आउ 2टी टीवी चैनल खोलने पड़ो ना। एवं उभय लोकसभा और राज्यसभा को मिश्रण कर संसद टीवी नाम नामित कर उभय संसदर कार्यक्रम यही संसद टीवी माध्यम प्रसारण कर। सूचना मुताबक लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा सभापति मिलित निष्पत्ति पर एभली पदक्षेप नि तेणु एवं उभय संसदर कार्यक्रम को लोक मैंने गोटे चैनल माध्यम देखिपारे। संसद टीवी दायित्व अवसरप्राप्त आईएएस रवि कपूर को दि जाइए। रवि कपूर को संसद टीवी सीईओ भाव में नियुक्ति दि जाइए। गोटे वर्ष पर्यंत यही दायित्व दि जाइए। रवि कपूर यह पूर्व केंद्रीय मंत्रालयर विभिन्न विभाग में कार्य कर अवसर नहीं। नंबर 8 जनजाति पिलांको शिक्षा को गुरुत्व। संहित और प्रयास योजनार लोकार्पण करिसेंति मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। 68टी नुआ छात्रावास उद्घाटन करिसेंति मुख्यमंत्री। एथिरे अनुसूचित जाति जनजाति छात्र और छात्री निवास रही। उद्घाटन अवसर में मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक कहते एससी एसटी ओबीसी कल्याण विभाग पक्षर शिक्षा कौशल उन्नति एवं जीवन जीविका नुआ योजना आरंभ कर। शिक्षा होउछि परिवर्तन आधार। जनजाति भाई भौणी मध्य शिक्षार प्रसार उपरे मु सबुबले गुरुत्व दे आसुछि। नंबर 9 पीएम किसान योजना पर चिठी लिखिले धर्मेंद्र। कालिया योजन सुरुखुरु चाषी मानक सहायता दि जाउथिबा बेले पीएम किसान योजना बेलू किंतु हत्यादार करा जाउथिबा नै आसीछि अभियोग। केंद्रर पीएम किसान योजन राज्यर 40 लाख चाषी पंजीकृत करथिले मध्य सहायता राशि पाइचंती कम संख्यक चाषी, जहाकु नै देखा देइछि विवाद। एथिरे व्यक्तिगत भाव में हस्तक्षेप करिया पई मुख्यमंत्री को गतकाली चिठी लिखिचंती केंद्रमंत्री धर्मेंद्र प्रधान। चाषी तालिका कहीं ब्लॉक करा जाइछि कही विरोधी बर्षिथिया बेले बीजेडी कहिছে जांच पर तालिका दिया जाइछि। नंबर 10 राज्य में बढ़िबो टीकाकरण केन्द्र। आगको राज्य में बढ़िबो टीकाकरण केन्द्र एने स्वास्थ्य विभाग अतिरिक्त मुख्य शासन सचिव प्रदीप महापात्र समस्त जिलापाल सहित समस्त महानगर निगम को चिठी लिखिछंती। स्थानीय स्तर में कोविड टीकाकरण केन्द्र संख्या वृद्धि कराजिबो। एथिपाई बीएसकेवाई और सीजीएफएस अंतर्भुक्त घरे हॉस्पिटल रे उपलब्ध थिबा सुविधा जांच करी प्रस्ताव देबाई निर्देश देइछन्ती स्वास्थ्य विभाग अतिरिक्त सचिव। घरे हॉस्पिटल रे आवश्यक कोल्ड चेन सामग्री क्षमता थिबा आवश्यक। यह सहित अधिक कोठरी अपेक्षा गृह टीकाकरण गृह सहित टीकाकरण पर पर्यवेक्षण लगी सुविधा थिबा आवश्यक मध्य कुहा जाइछि। यह सहित टीकाकरण पर कौन से पार्श्व प्रतिक्रिया देखागले चिकित्सा पाई घरोई हॉस्पिटल आग्रह देखाउथिबा दरकार। नंबर 11 सांबादिकों को मिला 15 लाख सहायता। प्रवीरों परिवार को मिला 15 लाख सहायता। नवेम्बर 5, 2020 रे कोरोना रे प्राण हराइथिबा युव सांबादिक प्रवीर प्रधान परिवार को राज्य सरकार 15 लाख टंकार अनुकंपा राशि प्रदान करिसेंती। काली 15 लाख टंकार चेक सांबादिकों पत्नी सुस्मिता स्वाई को खोर्धा जिलापाल सनत कुमार महांती प्रदान करिसेंती। जिलापाल श्री महांती सुपारिश क्रमे राज्य सरकार यह मंजूरी करथिले। गत नवेम्बर 5 तारिख में वरिष्ठ युव सांबादिक प्रवीर प्रधान देहांत होइतिला। मृत्यु बेलू तांको मात्र 35 वर्ष बयस होइतिला। तेबे एबे तांकर विधवा पत्नी और 2 वर्षर एक झील अच्छी। यह व्यतीत तांको बापा मध्य कोरोना रे प्राण हराइथिले। नंबर 12 कटकणारे हेब धबलेश्वर जागर यात्रा। कोविड कटकणा मध्य हेब बाबा धबलेश्वर जागर यात्रा। परिस्थिति को दृष्टि रखी साधारण दर्शन नहीं निष्पत्ति नेबे जिलापाल। एने आठगड़ उपजिलापाल अजाम्बर महांती सूचना देइचंती। नंबर 13 बिनबू को 2 दिनिया रिमांडर नेब सीबीआई। बहुचर्चित अंजना मिश्र गणदुष्कर्म मामला रे अभियुक्त बिनब विश्वाल हेब टीआई पैरेड। आज बुधवार दिन झारपड़ा जेल रे टेस्ट हेब आइडेंटिफिकेशन पैरेड हेब। जेएमएफसी सृजला महांती आईटी पैरेड कराइबे। अन्यपटे बिनब को 2 दिनिया रिमांडर नेबा पई अनुमति मिली। स्वतंत्र सीबीआई सीजीएम कोर्ट यही अनुमति देइचंती। आज 4 एवं 5 तारिख 2 दिन बिनब को सीबीआई रिमांडर नेब। बिनब को 5 दिन रिमांड रे सीबीआई नेबा पई आवेदन करिथिला, मात्र 2 दिन पई अनुमति मिली। नंबर 14 यूपी राजधानी रे 144 धारा। उत्तर प्रदेश राजधानी लखनऊ रे पुणी 144 धारा कार्यकारी होइছে। राजनैतिक दलगुड़िक विरोध प्रदर्शन कोरोना एवं आगामी पर्व को दृष्टि रखी योगी सरकार 5 एप्रिल पर्यंत राजधानी रे 144 धारा जारी करिया पई निष्पत्ति नेइचंती। एही 144 धारा समय रे कोनोसी भी कार्यक्रम आयोजन करिया पई अनुमति दिया जिवो नाही। एने जुग्म पुलिस अधिकारी सूचना देइचंती।
नंबर 15 पिपिली उपनिर्वाचन ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତି ଶେଷ। पिपिली विधायक प्रदीप महारथी वियोग पर यही आसनटी एवं खाली पड़ी। एठारे उपनिर्वाचन होगापी जाऊे तेबे केबे निर्वाचन हेब एथिपाई केंद्र निर्वाचन कमिशनर घोषणा करना। तेबे पिपिली उपनिर्वाचन पर समस्त प्रस्तुति चूड़ांत होइछि बोली सूचना देइछन्ति राज्य निर्वाचन अधिकारी सुनील कुमार लोहानी। से कहते उपनिर्वाचन पर केंद्र निर्वाचन कमिशन निर्देश को अपेक्षा कर जाइछि। बहुत चिन्हट सहित पोलिंग कर्मचारी मानकर तालिका मध्य प्रस्तुति हो सारी। प्रति बूथ रे 1000 जन भोटर भोट दे पारिबे। अधिक बूथ प्रतिष्ठा लगी बूथ चिन्हट होइछि बोली सुनील लोहानी कहते। नंबर 16 बीजेपी विरोध में प्रचार करेंगे कृषक। आसंता मासरे 5 राज्य में विधानसभा निर्वाचन हेब। बीजेपी यह राज्यगुड़िक जोरसोर निर्वाचन पर प्रचार आरंभ कर देइछि। केरल पुडुचेरी रे बीजेपी निजर पतियारा विस्तार करने चेष्टा करुथिया बेले आसाम एवं पश्चिमबंग में दलर स्थिति विरोधी मुंड व्यथार कारण होइछि। एहारी मध्यरे मिलित कृषक मोर्चा पक्षर घोषणा कर जाइछि जे हेबाकु थिबा 5 राज्यर निर्वाचन में बीजेपी को भोट न देवा पई अपील कराजिबो। एहा सहित जोरदार प्रचार कराजिबो। नंबर 12 2050 सुधा बढ़िबो श्रवण समस्या। 2050 मसीहा सुधा प्रति 4 जनरू जनकर श्रवण समस्या उपजिबो बोली निकटर एक गवेषणा करी मंगलवार दिन एपरी भाव में चेताई देइछि विश्व स्वास्थ्य संगठन। एहार समाधान पई निराकरण एवं चिकित्सा पई अतिरिक्त पुंजी विनियोग करबा पई विश्व स्वास्थ्य संगठन पक्षर कुआ जाइछि। विश्व स्वास्थ्य संगठन पक्षर प्रकाश पाइथिबा रिपोर्ट रे आहुरी मध्य कुआ जाइछि जे संक्रमण रोग जन्मदोष शब्द प्रदूषण जीवनशैली यही श्रवण समस्यार गोटे गोटे कारण बनिबो। यही समस्यार समाधान पई प्रति जणे लोक पिछा अति कम रे $1.33 टंका खर्च हेबार सूचना मिलिछि। एथिपई अतिरिक्त पुंजीर आवश्यकता मध्य रहिछि। नंबर 18 सहमति रे शारीरिक संपर्क दुष्कर्म नुहे कहले सुप्रीमकोर्ट। लव इन रिलेशन रे थिले सहमति रे शारीरिक संपर्क रखिबा दुष्कर्म नुहे। जदि दीर्घ दिन धरी एकाठी रहउथिबा महिला किंबा पुरुष शारीरिक संपर्क रखी विवाह पई प्रतिश्रुति पूरण करि पारु नाहंती तेबे एहाकु दुष्कर्म करा जाई परिबो नाही किंबा कुहा जाई परिबो नाही। लव इन रिलेशन को नहीं आज एभली एक बड़ राय सुनाइछन्ती सुप्रीमकोर्ट। 5 वर्ष हेब कॉल सेंटर रे 2 कर्मचारी लव इन रिलेशन रे रहिथिले। एहा परे युवती को छाड़ी युवक जनक अन्य युवती को विवाह करथिले। एहा परे लव इन रिलेशन रे रहिथिबा संपृक्त युवती जनक युवक विरुद्ध रे मिछ प्रतिश्रुति देई शारीरिक संपर्क रखिथिबा अभियोग आनिथिले। एपरिके युवक विरुद्ध रे युवती जनक दुष्कर्म भली अभियोग मध्य आनिथिले। नंबर 19 मार्च मासर असंभाल ताती ओडिशा पई सतर्क सूचना जारी। माड़ी आसुची प्रचंड ताती। चलित वर्ष अत्यधिक ग्रीष्म लहरी प्रभाव में संतुलित हेब ओडिशा। प्रचंड ताती पई सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग। चलित वर्ष मार्च मासरू मे मास मध्य सूर्यंग प्रकोप रे ओडिशा अधिक प्रभावित हेब। एही 3 मास मध्य सर्वाधिक स्वाभाविक तापमात्रा ठारू अधिक रहिबो। मे मास पर्यंत तापमात्रा को नहीं एभली पूर्वानुमान करा जायछि। सूचना मुताबक मार्च मासर मे मास मध्य उत्तर उत्तर पश्चिम एवं उत्तर पूर्व भाग में सूर्यंक प्रकोप अधिक रहिबो। सर्वोच्च तापमात्रा स्वाभाविक ठारू अधिक रहिबो। नंबर 20 प्रवासी भारतीयों को भोट मना। 4टी राज्य गोटे केंद्र शासित अंचल में हेबाकु थिबा विधानसभा निर्वाचन में भोट दे पारिबे नाही प्रवासी भारतीय। प्रवासी भारतीय मानकु इलेक्ट्रोनिक ट्रांसमिटेड बैलेट पोस्टर सिस्टम रे सुविधा पश्चिमबंग आसाम तमिलनाडु केरल पुडुचेरी विधानसभा निर्वाचन में भोट देवार सुजोग मिलिबो नाही बोली मुख्य निर्वाचन कमिशनर सुनील अरोरा कहचंती। निर्वाचन कमिशन को एभली निष्पत्ति को नहीं केंद्र सरकार प्रश्न उठाइचंती। नंबर 21 आसाम रे चा तोलिले प्रियंका गांधी। आसाम को निज अख्तियार को आनिबा पई अंटा भिड़िचंती कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी। एने से 2 दिनिया आसाम गस्तरे थिबा बेले काली थिला द्वितीय दिन। तेबे गतकाली से आसामर महिला मानक सहित मिसी नाचुथिबार दृश्य बेस भाइराल होइतिला। तेबे आज से चा बागना श्रमिक मानक सहित मिसी चा पत्र तोलुथिबार चित्र बेस आकर्षणीय होइछि। या सहित काली से आसामर तेजपुत्र ठारे एक विशाल जनसभा को श्रीमती गांधी संबोधन मध्य करथिले।
नंबर 22 सरकार उपरे बर्षिले मनमोहन सिंह। देश में बेरोजगारी वृद्धि को नहीं केंद्र सरकार उपरे प्रबल बर्षिंट पूर्वतन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह। पूर्वतन प्रधानमंत्री कहते 2016 मसीह केंद्र सरकार पक्षर विमुद्रीकरण निष्पत्ति नियाଯାଇଥିଲା जहाद्वारा देश में बेरोजगारी शीर्ष स्तर में पहुंची। यह बाद राज्यगुड़िक सहित समन्वय रक्षा करूना केंद्र सरकार। एने से समालोचना करते केंद्र सरकार एवं रिजर्व बैंक पक्षर अस्थायी भाव नियाଯାଇଥିବା निष्पत्ति जोगु आगामी दिन में पुंजी जमा उपर संकट देखाଯିବ जहाँफल कि यार प्रभाव सीधासलख क्षुद्र एवं मध्यम वर्ग उपरे पड़िबो बोली मनमोहन सिंह कहते। नंबर 23 महाकाश रे हेबो होटेल। पृथ्वी बाहर जदि आपनको रहिबा पाई मौका मिले तेबे आपनकर प्रतिक्रिया किपरि हेबो निश्चिंत आपण आश्चर्य होई जिवे। पृथ्वी बाहर महाकाश रे होटेल हेबा पाई जाउचे। ऑर्बिटर असेंबली एक कंपनी यह ऊपर काम करुचे। 3 वर्षर पुराना एही कंपनी 2025 सुधा यह ऊपर काम आरंभ करिबो। डेली मेलर एक खबर रे दाबी करिछि जे 2027 सुधा एही होटेल संपूर्ण होई जिवो। नंबर 24 धनी तालिकार अष्टम मुकेश अंबानी। एशियार नंबर 1 धनी मान्यता पाइथिबा रिलायंस इंडस्ट्री अध्यक्ष मुकेश अंबानी रोहन ग्लोबल रिच लिस्ट 2021 रे अष्टम स्थान रे रहिचंती। काली विश्व धनी व्यक्ति तालिका रोहन पक्षर प्रकाश करा जायथिया बेले प्रथम स्थान रे रही विश्वर 1 नंबर धनी व्यवसायी पालटिचंती टेस्ला मोटर्सर सीईओ एलन मस्क।